हो जाएगी। तुम मत जाना बाहर आम खाने, मैं जाऊंगी जंगल तो वहाँ से तुम्हारे लिए आम लेकर आऊंगी मीठे मीठे तोड़कर। तुम मत जाना बाहर। मीठी चिड़िया नहीं मानती है और वो आम खाने के लिए आम के पेड़ पर चली जाती है। जंगल भटकते भटकते और वहाँ एक आम का पेड़ मिलता है। जाकर वो बैठती है आम के पेड़ पर। उसे मीठे मीठे आम देखकर लालच आ रहा था। वो सोच रही थी कि कब मैं तोड़कर ये आम को खा लूं। अरे वाह, इतने मीठे मीठे आम हैं, मुझे तो सारा आम खा लेना चाहिए और मैं 2-4 घर के लिए भी आम तोड़कर ले जाऊंगी। घोड़ी कबूतर, क्या मैं तुम्हारे बगीचे से आम तोड़ सकती हूँ? मुझे आम बहुत पसंद है। तुम बोलो तो मैं तुम्हारे बगीचे से आम तोड़ लेती हूँ। तुमको पता भी नहीं चलेगा। मैं थोड़ा बहुत आम तोड़कर अपने घर ले जाऊंगी, वहाँ जाकर मैं खाऊंगी आम। रानू चिड़िया, पता नहीं जंगल से आम गायब हो रहे हैं। सारे आम कहाँ जा रहे हैं समझ में नहीं आ रहा। मेरे भी पेड़ में आम नहीं है। पहले बहुत सारा आम रहता था, पता नहीं अब सारा आम कहाँ गया। कौन चोरी कर रहा है? आम चोरी करने वाले को तो पकड़ना पड़ेगा। अगर तुम बोलो तो हम दोनों मिलकर पकड़ेंगे। क्यों नहीं गौरी कौवा, हम लोग जरूर पकड़ेंगे। हम लोग जंगल जाएंगे और आम का पता लगाएंगे कि आम कौन चोरी कर रहा है। तुम मत फिक्र करो, मैं खुद ही जाकर के पता लगाऊंगी कि मेरे जंगल से आम कौन चोरी कर रहा है। चोरी पकड़ाएगा उसे दंड मिलेगा आम चोरी करने का। हाँ, मैं अपने हाथों से उसको दंड दूंगी। बहुत सारे आम जंगल से गायब हो रहे हैं। मैं सारे आम का बदला निकालूंगी जो भी जंगल से आम चुरा रहा है। उसी जंगल में एक पति पत्नी भी रहा करते थे, जो ये सोच में बैठे हुए थे कि जंगल से आम गायब हो रहा है। वो भी यही सोच रहे थे कि सारा आम कहाँ जा रहा है। जी, सारा आम कहाँ जा रहा है? अब आम तो जंगल में है ही नहीं, मुझे तो दिखता नहीं है। मम्मा, हमारे घर में बारिश होती है, क्यों ना हम नया घर बनाएं? कितनी बारिश होती रहती है हमारे घर में, मुझे अच्छा नहीं लगता है। सबको नया नया घर है, मुझे भी नया घर चाहिए। हाँ मम्मा, मुझे भी नया घर चाहिए। मेरे घर में पानी चूता रहता है, तुम नया घर बनाओ ना। वहाँ से वो बेटा उसका उड़कर चला जाता है और वो जाकर के जंगल में बैठ जाता है। इधर माँ बेटी दोनों अकेले बैठे रहते हैं और सोचते रहते हैं कि ऐसा क्या हो गया है, क्यों ना मैं नया घर बनाऊँ जाकर के जंगल में। गौरी कभी क्या तुम्हें आम के बारे में पता चला कि कौन आम चोरी कर रहा है? तुमने तो कुछ भी बताया ही नहीं। जंगल से आम कहाँ गायब हो रहे हैं? हाँ, मैंने